एवरीवन, वेलकम बैक टू मोमिस्तान। आज हम विंटर स्पेशल आपके लिए एक रेसिपी लेकर आए हैं जो सर्दियों के मौसम में आपको और आपकी फैमिली को वार्म रखने के लिए, सर्दियों से बचाने के लिए, विंटर सीजन में आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत हेल्पफुल है। इसके अलावा कोल्ड एंड कफ है या सोर थ्रोट है, उसमें भी बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत रिलीफ देगा। इस रेसिपी में जो चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं जैसे कि सौंठ यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर है या जैगरी है या फिर हल्दी जो है वो बहुत ही मेडिसिनल बेनिफिट्स होते हैं इन सभी चीज़ों के। बहुत सारी एंशिएंट ज़माने से मेडिसिन्स में इनका इस्तेमाल किया जाता है, ख़ासतौर पे कोल्ड एंड कफ के लिए या डाइजेशन के लिए भी बहुत बेनिफिशियल होती हैं। इनमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारी ओवरऑल हेल्थ एंड इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो आइए इसकी रेसिपी देखते हैं। तो सबसे पहले हम पैन गरम करेंगे, उसके बाद हम इसमें 2 टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। होममेड देसी घी का प्रेफरेबली इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा इस रेसिपी के लिए। नेक्स्ट हम यहाँ पर गुड़ ले रहे हैं, तो गुड़ आप हाफ कप से लेके 2/3 कप तक डाल सकते हैं। अगर आप पाउडर्ड जैगरी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको इसको मेल्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली लड्डू इसके बना सकते हैं, जो बॉल्स है वो बना सकते हैं सभी चीज़ों को मिक्स करके। लेकिन क्योंकि हमारे पास पाउडर जैगरी नहीं है तो हम इसे पहले मेल्ट करेंगे इस तरीके से। ये धीरे धीरे अपने आप बीच बीच में चलाते रहें, ये मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। और यहाँ पर हम डेट पाम जैगरी का इस्तेमाल कर रहे हैं। डेट पाम जैगरी काफ़ी बेनिफिशियल होती है हेल्थ के लिए, विंटर सीजन में यहाँ पर काफ़ी मिलती है इसलिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। बट अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल जो शुगर केन जैगरी होती, गुड़ होता है आमतौर पे हमारे घरों में, वो इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर 1 पिंच जो है वो ब्लैक पेपर पाउडर ले रहे हैं, 1 पिंच से भी कम। और यहाँ पर 1.5 टेबलस्पून आपको हल्दी ले लेनी है। और उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं सौंठ का पाउडर, जो 1 टेबलस्पून आपको लेना है। सौंठ का पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। ड्राई जिंजर पाउडर की तासीर जो है वो नॉर्मल फ्रेश जिंजर जो होती है उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, इसलिए मैं इसे रिकमेंड करूँगी इस रेसिपी के लिए। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप फ्रेश जिंजर को भी बिल्कुल बारीक कद्दूकश करके जब आप गुड़ को पका रहे हैं यानी कि मेल्ट कर रहे हैं तब आप उसमें डाल सकते हैं ताकि वो थोड़ा और सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर हमारा गुड़ जो है अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो है वो सारी चीज़ें मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से आपको मिक्स कर देना है, मेक श्योर कोई लम्स वगैरह नहीं हो। हमें इसे कुक करना नहीं है, बस सब चीज़ें अच्छे से मिल जाएं, बस उसके बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। आपको ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है क्योंकि ठंडा होकर और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो इस स्टेज पर हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो हमने थोड़ी देर के लिए निकाल कर इस प्लेट में रखा था और ये ठंडा हो चुका है हमारा मिक्सचर और सॉलिडिफाई भी हो चुका है। थोड़ा सा आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर चेंज हो गया है। अब इस स्टेज पर हम इसके बॉल्स बनाना शुरू करेंगे। मेक श्योर कि पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ हो, हल्का सा वार्म ही रहे, वरना आपके बॉल्स जो है वो फॉर्म ठीक से नहीं हो पाएंगी। तो हम छोटे छोटे बॉल्स इसके बना लेंगे इस तरीके से, हाथों में के बीच में गोलियां इस तरीके से, या आप दोनों हाथों से भी जैसे आटे की लोई बनाते हैं उस तरीके से आप बॉल्स बना सकते हैं। तो छोटी छोटी बॉल्स ही हमें बनानी है, इसकी बड़ी लड्डू जैसे नहीं बनाने हैं। तो ये हमारी बॉल तैयार हो गई है। यहाँ पर एक इसी तरीके से हम बाकी के मटेरियल की भी बॉल्स तैयार कर देंगे। तो यहाँ पर हमारी बॉल्स जो है वो बिल्कुल तैयार है, हमारी मेडिसिनल बॉल्स। इन्हें बनाइए, बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है, सबके लिए बनाइए। तो इन बॉल्स को आप एक क्लीन एंड ड्राई एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। ये महीने तक बिल्कुल भी नहीं ख़राब होंगी ये बॉल्स। और इन्हें आपको 1 साल से बड़े बच्चे को देना है। अगर बहुत ही छोटा बच्चा है 1 से 5 साल तक के बीच का, तो उसे दिन में 1 बॉल ही दें। ज़्यादा छोटे बच्चे को 1 बॉल दें और थोड़ा बड़ा बच्चा हो रहा है तो उसको आप 2 बॉल्स तक दे सकते हैं, 1 सुबह 1 शाम। और किसी बड़े व्यक्ति को आप दिन में 3 बॉल्स या 4 बॉल्स भी खा सकते हैं। बेहतर रिजल्ट के लिए अगर कोई बड़ा व्यक्ति इसे खा रहा है तो चबाने की बजाय इसे अगर मुंह में लेकर चूसते हुए खाएगा तो उसे सोर थ्रोट में बहुत रिलीफ मिलेगा। तो अगर आपको सीजनल कोल्ड एंड कफ हुआ है तो इन बॉल्स को आप बनाइए, अपनी पूरी फैमिली को दीजिए उनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने के लिए। विंटर सीजन में वार्मथ के लिए इसे बनाइए। और इसके साथ साथ अगर कोल्ड एंड कफ है तो आप स्टीम वगैरह लीजिए। और इस तरीके की सेफ होम रेमेडी और भी, जैसे कि काढ़ा होता है, तुलसी का काढ़ा या अदरक का काढ़ा, वो आप बना के ले सकते हैं, वो भी बहुत हेल्पफुल होता है। तो आई होप आपको ये रेमेडी अच्छी लगी हो, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए।
और हमारे चैनल मोमिस्तान को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। सी यू सून विद अनदर वीडियो। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।